दोस्तों, ऐसे लोगों को गोली मार देना चाहिए। लड़की अपनी अंडरवियर निकालकर लड़के को दे देती है, फिर लड़का अंडरवियर को अपने पास रख लेता है तो लड़की स्माइल के साथ एक फ्लाइंग किस देकर बुलाती है। इधर ये लड़का लड़की के जाल में फंस गया होता है और लड़की के पीछे पीछे जाने लगता है। फिर लड़की के भाई गाड़ी रोककर कहीं चला जाता है, तभी लड़का भी वहाँ आ जाता है और लड़की से कहता है, क्या बात है मैडम, बहुत ट्यूशन दे रही हो? तो लड़की कहती, यहाँ नहीं, चलो दूसरे जगह पर अच्छे से ट्यूशन देती हूँ। तो लड़का कहता है, ठीक है चलो। दोस्तों, ये देखने से पहले है साईं बाबा जो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में जय साईं बाबा लिखता है, उसके माता पिता का उम्र बढ़ा देना, माता पिता के लिए इतना तो कर ही सकते। तो उसके बाद लड़की चिल्लाने लगती है, तभी एक आदमी आता है और लड़के को धमकाने लगता है। फिर लड़का उससे बचने के लिए 50,000 रुपए देता है।